अगर आपको खाँसी की शिकायत रहती है, चाहे आपकी खाँसी कुछ दिन से हो या फिर बहुत पुरानी हो, तो आज इस वीडियो में मैं बहुत बढ़िया रेमेडी बताने वाली हूँ, जिसको अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी पुरानी से पुरानी खाँसी बहुत तेज़ी के साथ, बहुत ही आसानी से ठीक होने लगेगी। ये घरेलू रेमेडी मैं आप बताने वाली हूँ, ये आपकी सूखी खाँसी या कफ वाली खाँसी दोनों में ही असरदार है। और आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देगी। आप तरह-तरह की दवाइयों को खा-खा कर थक चुके हैं, कफ सिरप पीते-पीते आप परेशान हो चुके हैं, तो एक बार इस नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल करना और देखिएगा आपको कितनी जल्दी आराम मिलता है। खाँसी का घरेलू उपाय जो आज आपको मैं बताने वाली हूँ, आप इसे बच्चे, बड़े सभी को दे सकते हैं। इसको बनाने के लिए 5 चीज़ों की ज़रूरत होगी। ये पाँचों चीज़ें आराम से आपके किचन में मिल जाएँगी। सबसे पहले आपको लेनी है काली मिर्च। दोस्तों काली मिर्च आपके सीने के अंदर जो जमा चिपका कफ होता है उसको ये पतला करके साफ करने में हेल्प करता है, जिससे आपके सांस की नली साफ होती है, इन्फेक्शन दूर होता है और आपकी खांसी को कम करने में मदद करता है। दूसरी चीज लेनी है आपको दोस्तों काला नमक। काला नमक सूखी खांसी को कम करता है, साथ ही बलगम, कफ वाली खांसी में भी बहुत मदद करता है। ये आपकी सांस की नली को आराम करने का काम करता है, क्योंकि जो पुरानी खांसी होती है उसकी वजह से आपको जो श्वास की नली होती है उसमें जकड़न पैदा हो जाती है। काला नमक इस जकड़न को दूर करता है, इसको रिलैक्स करता है, सांस की नलियों को, जिसकी वजह से आपको श्वास लेने में भी आराम देता है, साथ ही आपकी खांसी को भी कम करता है। तीसरी चीज है अजवाइन। फ्रेंड्स अजवाइन भी आपको खांसी जुकाम को सही करने के लिए, आपके चेस्ट कंजक्शन को सही करने का काम करती है। चौथी चीज है छोटी इलायची। छोटी इलायची के अंदर ऐसे गुण होते हैं जो आपके चेस्ट के अंदर बलगम जम जाता है उसको कम करता है और खांसी जुकाम में भी इससे बहुत ज्यादा फायदा देती है। पांचवी चीज है फ्रेंड्स अदरक। अदरक के अंदर एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो आपके चेस्ट के अंदर जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको दूर करता है। खांसी के कारण फेफड़ों के अंदर सूजन हो जाती है उसको भी कम करने में मदद करता है। साथ ही आपकी श्वास नली को साफ करता है, बलगम को कम करने का काम करता है। खांसी, जुकाम, साइनस, अलग-अलग तरह की बीमारियों को सही करने में आपकी मदद करता है। फ्रेंड्स इसे बनाने के लिए चाहिए 1/4 चम्मच आपको काली मिर्च का पाउडर, 1/4 चम्मच काला नमक, 1 चम्मच अजवाइन, 4 चम्मच अदरक लेना है, उसको कद्दूकस किया हुआ हो और 5 हरी छोटी इलायची ले लीजिए। इसके बीजों को निकाल लीजिए और छिलके को हटा देना है। इन पांचों चीजों को आप मिला लीजिए। इसके बाद आपको लेना है गुड़, वो भी आपको लेना है 5 चम्मच। 5 चम्मच गुड़ ले लीजिए। इस गुड़ को एक फ्राई पैन में पिघला लीजिए और अब उसमें इन पांचों चीजों को डाल लीजिए। फ्रेंड्स गुड़ आपको ज्यादा नहीं पकाना है, वरना इसका जो टेस्ट है वो कड़वा हो जाएगा और आप खा नहीं पाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि जो गुड़ है उसको हल्का पिघला लीजिए। उसके बाद आप इन सभी चीज़ों को उसमें मिक्स कर लीजिए और 1 से 2 मिनट पका लीजिए और अब आप इसको एक काँच के जार में निकाल कर रख लीजिएगा। फ्रेंड्स आपको इसे लेना किस तरह से है? तो आप सुबह आधा चम्मच किसी भी टाइम ले सकते हैं और रात को सोते समय ले लीजिए और जब भी आप इसको लें तो आप हल्के गर्म पानी का इस्तेमाल कीजिएगा। आपको इसका इस्तेमाल करने के बाद कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। इसको खाने के बाद आपको ठंडी चीज़ें नहीं खानी, खट्टी चीज़ों को बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना और साथ ही आपको स्मोकिंग भी नहीं करनी है। फ्रेंड्स आपको पुरानी खाँसी है तो 3 से 7 दिनों तक इसे लीजिए और देखिएगा आपको कितनी जल्दी आराम मिलेगा। फ्रेंड्स आप इसे बच्चों और बड़ों को भी दे सकते हैं। इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा। ये घरेलू आयुर्वेदिक होम रेमेडी है, इससे किसी भी को कोई नुकसान नहीं होगा। फ्रेंड्स आपको आज का मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर लिखिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। स्वस्थ रहिए और खुश रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।